नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इंसेंट हर्ब ऑफ इंडिया में। प्राचीन जड़ी बूटी विज्ञान में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपके पास इमीडिएट एक वीडियो बनाने इसलिए आया हूं कि अभी बारिश का मौसम चल रहा है और बहुत ज़्यादा मेरे पास फ़ोन और कॉल जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं अस्थमा के रोगियों के, जिसको बोलते हैं हम दमा, श्वास, अस्थमा। ठीक है दोस्तों, मैं इसके बारे में थोड़ी सी रिसर्च करी, मेरी प्राचीन बुक में देखा तो मुझे हैरानी करने वाले नतीजे मिले। बहुत ही डेंजर बीमारी है जिससे लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं बेचारे। कई बार इसके जो कारण है मैं आपको बताऊं, हमारे ख़राब इन्वायरमेंट की वजह से भी होते हैं। कई बार ये होता है कि जेनरिक होता है, किसी के माँ बाप के हो, दादी के हो, किसी को वहाँ से भी आ जाता है, लेकिन है ये बहुत ही बेकार बीमारी कुल मिला के। तो इसकी जो मैंने आपको पहले एक वीडियो बनाई थी, वहाँ से बहुत सारे लोगों ने मुझसे दवा लिया और उनको पहले ही महीने में 50% फायदा हुआ है। आप सोचिए, अभी तक ये बोला जा रहा था कि अस्थमा की कोई दवा नहीं है, कोई इलाज नहीं है, लेकिन जब मैं प्राचीन अपने आयुर्वेदिक में जड़ी बूटियों, अपने ऋषि मुनियों के उसमें जाता हूँ तो मुझे कहीं ना कहीं बहुत अच्छी एक खुशी पैदा होती है कि वहाँ सारी चीज़ों का इलाज है, बशर्ते आप उसको अच्छे से इस्तेमाल करें। तो ये जो मैंने बनाई थी ये मैं दिखा दूंगा आपको, इसमें वीडियो में बीच बीच में क्लिप भी दिखा दूंगा। जो पिछली वीडियो मैंने बनाई थी उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप देखिए अच्छे से। ये जो दवा है ये दवा नहीं, ये वरदान है अस्थमा के रोगियों के लिए, श्वास के रोगियों के लिए, दमा के रोगियों के लिए। दोस्तों, प्रचार विचार गया भाड़ में और कुछ मुझे लेना देना नहीं, लेकिन आप लोगों को जो फायदे होते हैं मुझे बड़ी खुशी होती है। और सबसे खास बात, हमारे प्राचीन जड़ी बूटी विज्ञान में हमारे ऋषि मुनियों ने क्या क्या चीज़ें आपको बना के दी है, बस आपको यूज करना है। आप इस मेडिकल और इसके चक्कर में पड़ते रहिए, आपकी मर्जी है। कई फायदे भी होते हैं लेकिन इनका पूरा कोई इलाज संभव नहीं है। हमारे आयुर्वेद में हर चीज़ का इलाज है, इसका जानकारी हो तो बड़ी अच्छी बात है। देखो, मैं कुछ चीज़ें इसमें से आपको बता देता हूँ कि ज़्यादातर लोगों को जो अस्थमा की रोग की पहचान कैसे होती है। बहुत ज़्यादा लोगों को सांस लेने में, जब वो जिनको दमा है, सांस है, उनको सांस लेने में अपनी छाती में सीटी की सी आवाज़ सुनाई। ये सीटी की सी आवाज़ से कुछ को सुनाई देती है जो जिसको अस्थमा है। ठीक है जी। कफ बलगम बहुत ज़्यादा बनता है, खांसने के दौरान वो निकलता रहता है। ठीक है। सीने में दर्द भी होता है, सीना टाइट, बिल्कुल जकड़न सी महसूस होती है और सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। तो ये अस्थमा के थोड़े थोड़े से वो है जो कारण है, इनको सिम्टम्स बोलते हैं। ठीक है। ये जेनरिक भी होता है, इन्वायरमेंट फैक्टर भी है इसके। हमारे जो वातावरण की वजह से भी बहुत ज़्यादा अस्थमा हमारे बचपन से हो जाता है, जवानी में भी हो जाता है, जिसमें हमारा ये वायु का जो प्रदूषण चल रहा है। ठीक है। आजकल ट्रक, बस, रोड, ये सब है, ये भी आपका एक कारण बनता है। एलर्जी से भी होता है। ठीक है। और सबसे खास बात, आपको एक बहुत अच्छी मुझे जानकारी मिली, मैंने विकिपीडिया पे इसके बारे में देखा थोड़ा, तो मुझे ये चीज़ जानकारी मिली कि जो एस्प्रिन आप जो टैबलेट खाते हैं वो आपके सिर दर्द, बुखार, बाकी सारी बीमारियों में तो ठीक है, लेकिन आपको वो अस्थमा की बीमारी भी देके जाता है। साइड इफेक्ट की बात करें तो एस्प्रिन से आपको अस्थमा पैदा होता है। एक बीटा ब्लॉकर एक मेडिसिन होती है, उसको खाने से भी अस्थमा आपको पैदा होता है दोस्तों। ठीक है। और इसके जो टेस्ट है वो स्पायरोमेट्री करके एक टेस्ट होता है, जिसमें हम अपने जो अस्थमा की जो एक ब्लड फ्लो है, एयर फ्लो है अपने फेफड़ों में, वो कितना जाता है। एक पीक एक्सपेरिमेंटरी होता है जो अपना फ्लो रेट देखता है हवा का, हमारे जो सांस लेने में कितना इसका फ्लो रेट है। तो इन चीज़ों से इसकी जांच कराई जाती है मेडिकल की लाइन में। ठीक है। इनहेलर लोग लेते हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें, जब उनको इमीडिएट मुंह से जो लेते हैं ना इनहेलर वगैरह, तो उसकी ये इलाज के रूप में काम आ जाता है। आयुर्वेद में नहीं, मेडिकल लाइन में। ठीक है। जो इंग्लिश दवा है उसकी बात कर रहा हूँ। एक खास बात आपको एक बताऊं कि 2015 में एक सर्वे हुआ था जिसमें 358 मिलियन पीपल, सोचिए कितना बड़ा अमाउंट, अस्थमा के रोगी निकले, जिनमें से 3,97,000 लोगों की मौत 2015 में हो चुकी है। तो अस्थमा बहुत छोटी चीज़ नहीं, इसका आप इलाज कीजिए। ठीक है। ज़्यादातर ये रात में परेशान करता है, सुबह सुबह जब जगते हो तब इसकी सांस फूलती है, इससे बड़ी परेशानी होती है। एक्सरसाइज करते हो फट से दम फूल जाता है, आपको परेशानी होने लगती है। और ठंडी हवा कभी चलती है, जैसे अभी बारिश का मौसम है, कभी ठंडी हवा चलती है, सर्दियों में ठंडी हवा चलती है, तब आपको अस्थमा के ये दमा का जो रोग है बड़ा परेशान करता है। खास बात ध्यान देने वाली ये है कि महिलाओं के लिए स्पेशली मैं एक बात कह रहा हूँ, जब वो प्रेग्नेंट हो, ठीक है, उस टाइम पे स्मोकिंग बिल्कुल ना करें। आदमियों के लिए नहीं, महिला मित्रों के लिए, हमारी माता बहनों के लिए जिनके अगर बच्चा हो रहा है
पेट में बच्चा है, तो उस टाइम पे आप बिल्कुल भी स्मोकिंग ना करें, और उसके बच्चा होने के बाद भी स्मोकिंग ना करें। 100% आपको अस्थमा हो जाएगा अगर आप सिगरेट वगैरह, बीड़ी या फिर कुछ भी धूम्रपान करते हो अपने प्रेगनेंसी के टाइम में, ठीक है जी। और एक खास बात, ये तो बाहर की चीजें हुई कि आपके वातावरण की वजह से अस्थमा होता है, धूल मिट्टी के कारण। अपने घर के अंदर भी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनसे अस्थमा रोग आपको मिल जाता है उधार में। तो वो क्या चीज है, देखो खास बात, ये डस्ट माइट्स जो भी इनको बोलते हैं ना अपन, जैसे अपने बेड पे हाथ मारा, कुछ मारा, डंडा मारा, धूल निकलती है। 100% उन चीजों को साफ सुथरा रखिए, अपने कपड़ों को, बिस्तरों को साफ सुथरा रखिए, उनसे बच्चों को, आपको और बड़े बुजुर्गों को ये श्वास का रोग, अस्थमा रोग हो सकता है। कॉकरोच बिल्कुल घर में मत रहिए। कॉकरोच एक नंबर 1 उदाहरण है जिसकी वजह से इनमें सालों में इतना भयंकर वो चीजें होती है, ये अस्थमा के रोग फैलाता है। कॉकरोच घर में बिल्कुल मत छोड़िए। और जो लोग अपने घर में कुत्ते पालते हैं, बिल्ली पालते हैं, सबसे ज्यादा बच्चों में आज तक रिपोर्ट पाया गया है कि कुत्ते बिल्ली के जो बाल होते हैं उनके अंदर से डस्ट जो निकलती है, छोटे बच्चों को, और जो भी कुत्ते पालन करते हैं लोग, पेट्स लव जिसको बोलते हैं लोग, आजकल बड़ी फैशन है, उससे भी अस्थमा हो जाता है। तो दोस्तों इन चीजों से बच के रहिए। ठीक है दोस्तों, अभी तो ये चीज मैंने आपको बता दी, इन सबका ध्यान रखिए। अब मैं बात करते हैं दवाई की, ठीक है दोस्तों। तो ये दवाई है हमारी आयुर्वेद की, मैंने पिछले वीडियो में बताया, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी लेके दे रहा हूँ, वहां भी जाके वो पूरा वीडियो देख लीजिए। देखो ये 3 गोलियां, ये कोई दवा नहीं है, ये आपके लिए एक वरदान है, ये मान के चलिए। बहुत ही ज्यादा इसका असर है, बिल्कुल आपकी जो दमा है, बच्चे की हो, बूढ़े की हो, जवान की हो, कितनी ही पुरानी हो, जड़ से खत्म हो जाएगी। 3 महीने आपको कोर्स करना ही पड़ेगा। आपकी बिल्कुल जितना भी कफ, बलगम, जितनी चीजें परेशानी आ रही है आपको सांस लेने में, सब कुछ ठीक हो जाएगा। सादा सिंपल बात है, 1 गोली लेनी है सुबह, 1 दोपहर को लेनी है और 1 शाम को लेनी है। कभी ज्यादा जी घबराए, ज्यादा प्रॉब्लम हो लगे तो 1 गोली और आपको एक्स्ट्रा ले लेनी है उस टाइम पे। गोली लेने का साफ साफ सिंपल तरीका है, ये सिर्फ गोलियां आपको पानी से लेनी या किसी चीज से नहीं लेनी, आपको मुंह में डालनी है और चूसते रहना है इसको, बिल्कुल धीरे धीरे इसका अर्क अपने अंदर जाने दीजिए। जैसे आप हिंग गोली या फिर जो भी हाजमोला वगैरह की गोलियां, टॉफियां चूसते हैं, उस तरह से आपको चूसनी है। खाने में स्वादिष्ट है, बुरी नहीं है, कड़वी नहीं है, जैसी भी आपको दवा है दवा के रूप में लेनी है, ठीक है जी। ये दवा की गारंटी हमारी है, पूरी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से तैयार दवा है, वीडियो में देख लीजिए। इसमें भी मैं आपको बता रहा हूँ, जिन जिन भाइयों को, जिन बच्चों को, किसी को आपके परिवार में, फ्रेंड सर्कल में कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम है, ये वीडियो शेयर कर दीजिए और उन तक ये दवा पहुंचाइए ताकि उनका जीवन भी खुशहाली में गुजरे। और ये दवा बिल्कुल ही परफेक्ट है, आपका बिल्कुल अच्छा वाला आपके अंदर असर करेगी, बहुत जल्दी असर करती है और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। रही बात कि वीडियो को लाइक जरूर करना, कोई बात रहेगी तो कमेंट में आप लिख के पूछ लेना, और एक नंबर स्क्रीन पे दे रहा हूँ, इस नंबर पे आप कॉल करके अपना ऑर्डर बुक करा लीजिए। एक सवाल और मैं बता देता हूँ, बहुत सारा सवाल मुझे कई बार पूछा गया है, हजारों बार पूछा गया है कि आप अपना चेहरा क्यों नहीं दिखाते। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, इसका कोई सीक्रेट नहीं है। मैं एक सरकारी डॉक्टर हूँ, आप जानते हैं, अगर किसी ने कंप्लेंट वगैरह कर दी तो मतलब नहीं है इस चीज का, है ना। मैं आप तक दवाई पहुंचाता हूँ, अब यहाँ ऑफिस में बैठ के भी आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, आपके लिए उतना ही काफी है। आपको दवा फायदे करती है, सब कुछ आपको अच्छा मिलता है, एकदम ओरिजिनल और सही चीज में आप जानकारी आपको देता हूँ, कोई झूठ सच नहीं, ठीक है। तो आपका जो प्यार है मुझे बड़ा आनंद देता है, आप इस तरह से बने रहिए और ये वीडियो को आगे तक बढ़ाइए। जिन जिन भाइयों को, दोस्तों को दवा लेनी है वो ऑर्डर करके इस नंबर पे ले सकते हैं जो आप कंप्यूटर पे देख रहे हैं या फिर अपने मोबाइल पे देख रहे हैं, ठीक है जी। और बाकी मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, सत श्री अकाल, अल्लाह हाफिज। फिर मिलता हूं दोस्तों, बहुत बहुत आभार आपका, थैंक यू सो मच।